नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल ऑटोटेक में आपका स्वागत है। दोस्तों आज अपने पास स्कोडा ऑक्टिवा 1.9 टीडी है, डीजल है और इसमें कस्टमर का कंप्लेंट है कि गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो इस फॉल्ट को अपन ट्रेस करेंगे और क्लियर करेंगे और ये फॉल्ट थोड़ा इंटरेस्टिंग है, तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहे। इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो एक बार आपको मैं प्रॉब्लम दिखाता हूँ। तो गाड़ी को एक बार चालू करते हैं। TDI 1.9 सेल्फ मार, बस और एक बार मार, और एक बार मार। तो सेल्फ ले रहा है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही है, यही प्रॉब्लम है। साथ में एक बार इसका इग्निशन स्विच को ऑन करता हूँ मैं। ऑन किया, चेक लाइट आ रही है, सिक्योरिटी लाइट भी आ रही है, साथ में चली भी जा रही है। वापस एक बार दिखाता हूँ। चेक लाइट आया और ये सिक्योरिटी लाइट जो की लाइट है, इमोबिलाइजर लाइट, वो चला गया। लेकिन यहाँ पे और एक देखेंगे तो इसका हीटर लाइट है कंटिन्यूसली ब्लिंक कर रहा है। एक प्रॉब्लम है और ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। इसको एक बार मैं यहाँ से भी क्रैंक करूँगा तो सेल्फ लेता है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही है। तो इसको एक बार स्कैन करते हैं। थिंक टूल मास्टर के ऊपर इसको एक बार स्कैन करते हैं और जो अपने को जितना लाइट की ज़रूरत है वो सब प्रॉपर आ रही है। आपको पहला वही देखना है कि उसका चाबी लाइट आ रहा है क्या नहीं, चेक लाइट आ रहा है क्या नहीं, हीटर लाइट आ रहा है क्या नहीं। तो ये प्रॉपर आ रहा है लेकिन सिर्फ हीटर लाइट ब्लिंक हो रही है। तो इसको एक बार स्कैन करते हैं और जाएंगे डायग्नोस में, यूरोप हो जाएगा स्कोडा। ओके करते हैं, वर्जन सिलेक्ट किया। और इसमें आपको और एक ट्रिक बताऊंगा कि ऐसा प्रॉब्लम रहता है तो आपको और एक स्टेप्स है जो क्लू है, उससे आपको आइडिया आ जाएगा कि ये प्रॉब्लम कहाँ पे हो सकता है। और सीधा अपन है ना ECM 01 ECM को रीड करेंगे, क्योंकि अपना इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा है तो अपन ECM को ही रीड करेंगे। और एक चीज़ नोटिस करेंगे तो एक कम्युनिटी प्लीज़ वेट बता रहा है, लेकिन इतना वेट नहीं करना चाहिए। ये विद इन सेकेंड में ये ऑन हो जाता है, मतलब आगे का फोल्डर ओपन कर देगा, रेड फॉल्ट कोड, क्लियर फॉल्ट कोड वगैरह। लेकिन ये कम्युनिकेटिंग वो घूमता ही रहेगा ये, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पे अभी थोड़ा आगे चला गया, कम्युनिकेटिंग प्लीज़ वेट बता रहा है। और ये एक फॉल्ट पकड़ने का एक जरिया है जिससे आप आसानी से समझ सकते हैं कि प्रॉब्लम कहाँ पे है। इसको ज़्यादा ऑलरेडी इसको बहुत लेट हो रहा है, इसको बहुत फास्ट करना चाहिए था। ये लेट कर रहा है और ये जो राउंड घूम रहा है इसका मतलब है कि कुछ ना कुछ ECM के सिस्टम में प्रॉब्लम है। और यहाँ पे देखेंगे तो उसका रिजल्ट भी आ गया। तो यहाँ पे बोल रहा है कम्युनिकेटिंग एरर विथ व्हीकल इश्यू, मतलब ये कम्युनिकेशन इसका फेल हो गया। यहाँ पे रेड फॉल्ट कोड वगैरह दिखाना चाहिए लेकिन ये कम्युनिकेशन उसका फेल हो गया। इसका मतलब ये होता है कि ECM भी कम्युनिकेशन नहीं कर रहा है स्कैनर के साथ में गाड़ी भी स्टार्ट नहीं हो रही है। थर्ड में अभी वो प्रोटोकॉल आपको और एक दिखाता हूँ, और एक सेकंड स्टेप में दिखाता हूँ। आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं, कभी आपको बराबर सिलेक्ट नहीं किया रहेगा, आपको डाउट रहेगा तो आपको और एक मैं आइडिया दिखाता हूँ। आप यहाँ पे जाके आप एक बार OBD2 में भी जाके उसको स्कैन कर सकते हैं, क्योंकि प्रोटोकॉल यहाँ पे पूरे रहते हैं जितने भी इंटरनेशनल प्रोटोकॉल है। यहाँ पे प्रोटोकॉल अभी ये सब बता रहा है, एक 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 एक, एक ले लेगा। वेटिंग कर रहा है, ये फेल बताया फर्स्ट वाला। तो यार ये जो जितने प्रोटोकॉल है उसमें उसको पकड़ना चाहिए।
और ये सब का सब फेल आ गया, मतलब ये और 100% कंफर्म हो जाता है कि ये प्रॉब्लम इसके ईसीएम में है, या फिर उसका कैन कम्युनिकेशन लाइन का जो कम्युनिकेट वाला जो वायर रहता है, कैन हाई कैन लो, या फिर के लाइन पे कुछ गाड़ी चलती है अलग अलग गाड़ी के हिसाब से रहता है। तो यहाँ पे भी देखेंगे तो इसका कम्युनिकेटिंग फेल बताया, एक्सेस फेल। और ये जितने भी प्रोटोकॉल है इसके अंदर सब दिया हुआ है, लेकिन ये कोई भी प्रोटोकॉल ले नहीं रहा है। तो श्योर हो गया कि प्रॉब्लम एक तो ईसीएम में है या फिर ईसीएम की वायरिंग में। तो आपको मैं प्रॉब्लम की तरफ लेके भी जाता हूँ। तो बहुत छोटे छोटे चीज़ रहते हैं जो आपको नहीं समझ में आया रहेगा ना, तो फिर फॉल्ट निकालना थोड़ा टफ हो जाता है, हार्ड हो जाता है। इसके अंदर लाइट भी आ रही है, आपको मैं दिखाता हूँ कि ऐसा नहीं है कि कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है तो ये आपने ओबीडी चेक नहीं किया, तो उसको भी मैंने चेक किया था। अभी भी लाइट प्रॉपर आ रही है, कोई इशू नहीं है, कोई बात नहीं। तो अभी आपको मैं प्रॉब्लम भी दिखा देता हूँ, इसका प्रॉब्लम कहाँ पे। तो फाइनली मैंने वो उसका सब चेक कर लिया, वायरिंग रिले फ्यूज वगैरह, और मुझे जो प्रॉब्लम यहाँ पे मिला है वो इसका जो इंजन कंट्रोल मॉड्यूल है, ईसीएम है। तो इसको एक बार मैं खोलता हूँ और इसके अंदर जो प्रॉब्लम है वो भी आपके साथ शेयर करूँगा कि प्रॉब्लम कहाँ पे है इसका। और साथ में मैंने एक दूसरा ईसीएम भी लिया हुआ है, ये वाला। तो इसको भी लगा के चेक करेंगे कि ये प्रॉब्लम शॉर्ट हो रहा है क्या, शॉर्ट आउट। और साथ में गाड़ी का कैन कम्युनिकेशन भी चेक करेंगे और गाड़ी को स्टार्ट करके भी देखेंगे। तो पहला तो इसको मैं खोल के आपको दिखाता हूँ इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, और बाद में अपन ये वाला ईसीएम डालेंगे उसके अंदर, क्योंकि इसको मैं रिपेयर नहीं करूँगा, इसको मैं रिप्लेस ही करूँगा। लेकिन आपको फॉल्ट दिखाने के लिए इसको एक बार मैं खोल के दिखा दूँगा प्रॉब्लम क्या है। तो फाइनली मुझे मैंने ईसीएम खोल दिया और उसके अंदर मुझे जो प्रॉब्लम मिला है वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। तो आपको एक बार मैं प्रॉब्लम दिखाता हूँ कि ईसीएम के अंदर क्या प्रॉब्लम है और क्यों कम्युनिकेशन नहीं हो रहा था स्कैनर के साथ में, और साथ में गाड़ी क्यों स्टार्ट नहीं हो रही थी। तो ये एचए वाला ईसीएम है, इसको खोल दिया मैं। और एक चीज़ देखेंगे आप, तो यहाँ पे देखेंगे ना तो पूरा यहाँ पे ये वाटर डैमेज है, यहाँ पे पानी गया हुआ है जो देखेंगे ना, ये पोर्शन। और यहाँ पे ऐसा लगता है तो यहाँ पे पानी गया, और इसके अपोजिट साइड में इसका पावर आईसी है। तो ये पूरा देखेंगे तो सड़ गया है उधर, अंदर का जो प्रिंट जो ट्रैक है यहाँ पे भी पूरा सड़ा हुआ है, यहाँ पे भी। इसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। अभी इसको मैं थोड़ा सा मैं निकालूंगा ना ये, तो भी ये पूरा निकल जाएगा इधर से भी और यहाँ से भी। अभी मैं थोड़ा स्क्रैच करूंगा, यहाँ पे देखेंगे ना, देखो ऐसा हो जाता है वाटर पानी जाने की वजह से। इसको मैं थोड़ा सा ये करूँगा तो प्रिंट पूरा निकल जाएगा। तो अभी मैं क्या करूँगा, इसको मैं दूसरा ईसीएम डालूंगा, ये वाला। ये भी एचए वाला ही है, और ये भी एचए वाला ही है। तो इसको कैसा करने का, उसमें थोड़ा चेंजेस करना पड़ता है, वो करता हूँ मैं। और सीधा गाड़ी पे लगाऊंगा तो गाड़ी अपनी स्टार्ट भी हो जाएगी और कम्युनिकेशन भी अपना जो प्रॉब्लम आ रहा था वो भी सॉल्व हो जाएगा। तो एक बार मैं इसको इसमें हार्डवेयर में थोड़ा करना पड़ता है इंटरचेंज, तो करता हूँ मैं और आपको दिखाता हूँ। तो फाइनली मैंने गाड़ी का ईसीएम चेंज कर दिया, दूसरा ईसीएम लगा दिया। तो ये जो वाटर डैमेज था ईसीएम वो अपन ने रिप्लेस कर दिया।
और गाड़ी में मैंने दूसरा ACM लगा दिया और अभी चेक करते हैं कि गाड़ी स्टार्ट हो रही है क्या, और साथ में इसका जो कम्युनिकेशन नहीं हो रहा था स्कैनर के साथ में वो भी चेक करेंगे। VCI यहाँ पे हुकअप कर दिया मैंने। इग्निशन स्विच को ऑन करते हैं। चेक लाइट भी आया, सिक्योरिटी लाइट भी आके चला गया, मतलब ये अभी दूसरा ACM भी प्रॉपर काम कर रहा है। चेक लाइट आया, की लाइट भी चला गया। और इसको एक बार स्कैन करता हूँ मैं। तो यहाँ पे इसका स्कैनिंग हो गया। अरे ट्रबल कोड करते हैं। तो यहाँ पे कोई फॉल्ट कोड शो हो रहा है क्योंकि इसके अंदर चेक लाइट भी आ रही थी और हीटर लाइट भी ब्लिंक कर रहा था। इनटेक मैनिफोल्ड टेम्परेचर सेंसर का फॉल्ट कोड आ रहा है। तो एक बार मैं क्लियर करता हूँ। ये पहला रीड नहीं होता था, ये फॉल्ट कोड नहीं जा रहा है, मतलब इसके अंदर प्रॉब्लम है। तो वायरिंग में भी प्रॉब्लम हो सकता है, सेंसर में भी हो सकता है। तो ECM में एक फॉल्ट बता रहा है जो पहला रीड नहीं हो रहा था। और इसको एक बार मैं स्टार्ट करता हूँ। तो गाड़ी अपने हाफ सेल्फ में गाड़ी स्टार्ट हो गई। गाड़ी अपनी स्टार्ट है। और जो चेक लाइट आ रही है वो एक फॉल्ट कोड आ रहा है, वायरिंग या फिर सेंसर का रहेगा, वो मैं देख लूँगा। लेकिन ये पहला गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हो रही थी। माझी गाडी स्कोडा ऑक्टेविया गेले जवळजवळ महिनाभर गाडीमध्ये आहे ना, चेक इंजिन लाईट अधिक एअरबॅगची लाईट अधिक हीटरची लाईट असे लाईट दाखवत होते। तर आज मी आहे ना टेक्निकल टेकचे मिस्टर श्रीरंग यांना भेटलो, माझी गाडी दाखवली। त्यांनी माझी गाडी एकदम म्हणजे चकाचक करून सगळ्या लाईट निघून गेलेल्या आहेत आणि आता खरोखर माझी गाडी पहिल्यासारखी चालते। मी तुम्हाला आता ऑन करून दाखवतो। हे सगळे लाईट आले, सगळे लाईट आपल्या गेले, एअरबॅगची पण लाईट गेली आणि आता मी इंजिन चालू केल्याबरोबर चेक इंजिन लाईट पण निघून गेलेलं आहे आणि गाडीचा RPM वगैरे पण आणि रेस बरोबर व्यवस्थित होत आहे। आता मी खरोखर मीन्स 20 किलोमीटर आता मी गाडी चालवत आलो। गाडी खरोखर इतकी स्मूथ चालत होती, खूप दिवसानंतर मला असा गाडी चालवण्याचा आनंद मिळाला। थँक्यू मिस्टर श्रीरंग फ्रॉम टेक्निकल टेक, थँक्यू व्हेरी मच।